الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الدعاء خير الدواء القرآن أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم قال الله تبارك وتعالى في شان رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما محترم ناظرين ناظرات سامعين سامعات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ثم الحمد لله پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے آپ لوگوں کی دعاؤں سے دوبارہ آپ کے سامنے حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائی آپ تمام حضرات کو معلوم ہے ماشاءاللہ جتنے لوگ سن رہے ہیں بہت سارے لوگ میرے اس پروگرام کو بہت توجہ کے ساتھ سنتے ہیں اور کئی لوگوں نے مجھے فون کیا کہ ہمیں بڑا فائدہ ہوا کئی لوگوں نے مجھے بتلایا کہ آپ کے بہت سارے وظائف نے ہمارے گھر میں ماحول کو بدل دیا ہمارے شوہر کا اور ہمارے آل اولاد کا ماحول بدل گیا الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے لیکن آپ اکیلے نہ سنیے میں ہر وقت کہا کرتا ہوں اکیلے نہ سنیے آپ ضرور اپنے رجسٹر میں ثواب ضرور کمائیں بہت مشکل نہیں ہے فون اٹھایا واٹس ایپ کے ذریعے میسج کے ذریعے یا فون کے ذریعے آپ اپنے دوست فیملی فرینڈز سب کو بتلا دو یہ پروگرام ابھی شروع ہوا ہے لائف ہے بہت اچھا ہے انشاءاللہ اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا آج میں آپ کو دو تین بہترین وظائف آپ کو بتانے جا رہا ہوں گویا کہ یہ قیمتی چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے میں پیش کر دیتا ہوں اللہ تعالیٰ مجھے بہترین بدلہ عطا فرمائیں آپ سب کو بھی اور عمل کی توفیق بھی عطا فرمائیں قرآن سب سے بڑی دولت اللہ پاک نے ہمیں دی ہے آج دنیا میں لوگ پریشان اس لیے ہیں کہ انہوں نے قرآن پر عمل کرنا قرآن کا پڑھنا اور قرآن کے باتوں پر عمل کرنا چھوڑ دیا اس لیے امت مسلمہ ساری دنیا میں پریشان ہے اللہ پاک نے اس امت کو بہترین تحفہ بہترین ہدیہ بہترین نعمت سب سے بڑی نعمت وہ عطا فرمائی جسمانی اعتبار سے بھی روحانی اعتبار سے بھی اپنی زندگی کو سنوارنے کے لیے اپنے آل اولاد کی زندگی کو سنوارنے کے لیے بہترین تحفہ قرآن کریم عطا فرمایا آج سے کچھ سال پہلے ایک نوجوان لڑکی جس کے ماں باپ کا انتقال ہو گیا تھا
अब ये अपने भाई और भाभी के घर पर, शी वॉज स्टेइंग ब्रदर्स हाउस, सिस्टर लॉज हाउस, वहां रहती थी। बड़ी हुई, कई साल रही, नौजवान लड़की, और बहुत परेशान थी, बहुत ताने मिलते थे, इतनी परेशान कि कोई नौजवान लड़का इससे प्रपोज करना नहीं चाहता था। और इधर से उसके भाई और भाभी भी बड़े परेशान करते थे, भाभी भी ताना देती थी, बल्कि सिस्टर लॉ की जो माँ होती थी वो आकर कहती थी, ये तेरा मकान नहीं, ये मेरी बेटी का मकान है। कभी कभी भाई कहता था, तुझे किचन में जाने की इजाज़त भी नहीं है। खैर, बहुत डांटता था। शी वॉज गेटिंग सो मच शाउटिंग फ्रॉम ब्रदर एंड फ्रॉम हिज वाइफ, फ्रॉम सिस्टर इन लॉ। बहुत परेशान थी, और खाला भी कभी कभी प्रपोज को लाती थी। प्रपोजल भी ऐसा, ऐसे लड़के आते थे, या तो फिर ये मेंटली पागल होते थे, या दो चार पांच लड़कों के बाप होते थे जिसकी पहले शादी कहीं हुई हो, और या तो फिर आवारा होते थे, ड्रग्स लेने वाले, शराब पीने वाले, और भाभी और खाला वगैरह कहा करते थे कि तेरे लिए तो ऐसे ही प्रपोजल आएंगे, तुझे कोई अच्छा आदमी, कोई अच्छा लड़का मिलने वाला नहीं है। सुभान अल्लाह। बड़ी परेशान थी, रोते हुए रात गुजारती थी, न खाना बराबर, न कपड़े, इसलिए कि उसके पास कमाने की कोई चीज़ नहीं थी। भाई और भाभी के घर पर रहते हुए बड़ी हुई, दोनों माँ बाप के इंतकाल के बाद। होता है, आज भी बहुत सारे ऐसे लोग परेशान हैं, इस किस्म की परेशानियों में मुबतला है, जिनको कोई पूछने वाला नहीं होता है। सुभान अल्लाह। वो खुद बताती है कि मैंने आपके वज़ाइफ में से दो वजीफे जो मैंने पहले कभी बताए थे उनको, कि तुम हमेशा हमेशा इसको हर नमाज के बाद 300 बार पढ़ लिया करो, 300 बार पढ़ लिया करो। दो लफ्ज़ हैं कुरान करीम के, दो लफ्ज़ है, और ये ज़बरदस्त वजीफ़ा है कुरान का, ज़बरदस्त वजीफ़ा। हम एक कॉल ले लेते हैं जी, इस बात को पूरा करने से पहले। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह बरकातहू। मौलाना साहब, मुझे दो तीन बातें, सवाल हैं। जी। एक है कि पहले मैं आपके इस चैनल से कितनी बार माशाल्लाह वज़ाइफ़ जो दिए थे वो 40-40 दिन के पूरे किए, अल्हम्दुलिल्लाह। बेटी के लिए था, आपके मौलाना इसी चैनल पर उन्होंने बताया था सूरत तहरीम उसके हस्बैंड के लिए, तो एक सूरत कौसर पढ़कर दुआ करना, तो दूसरे टोन में कैसे पता चले कौन से टाइम सोया हुआ हो। फिर मैं 2-2:30 बजे ना तहज्जुद के टाइम उठकर उसके लिए पढ़ के दुआ करती थी, अल्हम्दुलिल्लाह काफी फर्क पड़ा। मगर अभी वो वजीफा पूरा हो गया तो फिर वो रोने लगी, फोन किया कि गाली देता है तो मुझे घर ने इससे निकालता, पहले पीटता था, मारता था उसे। अच्छा, तो अब अल्हम्दुलिल्लाह फिर 2 दिन हुए शुरू कर दिया। सही, आपने मुझे पहले भी पूछा था, माशाल्लाह मैंने आपको वजीफा बताया था। तो ये एक वजीफा मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ इंशाल्लाह, वो आप सुनते रहिए, आपको मैं बताता हूँ। और क्या कहना है? और एक है मेरा कि मैं दिन का काम करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, पर्दे में जाकर जहाँ सिस्टर्स गैदरिंग होती है वहाँ, तो मैं किसी को अपनी जुबान से हाथ से कोई तकलीफ नहीं देना चाहती, वो मेरा बहुत जलस करती हैं, मुझे तरह तरह की इजाज़त देती हैं। अच्छा, ठीक है, ये है। तो तीसरा मसला ये है कि मेरे घर मेरा हस्बैंड जो मेरा पहले था 10-12-13-14 साल, उसने कब का छोड़ा हुआ है, तो वो इजाज़त देता है तरह तरह की तकलीफें जिनाते हैं मेरे घर में। तो मैं ये मसला पहले नहीं किसी को नहीं बोला था। अजान लगाती हूँ तो कभी जो लाइट्स होती हैं ऑफ हो जाती थी, ऑन हो जाती हैं, हर वक्त रहती नहीं घर पर के अजान लगाऊं डिफरेंट डिफरेंट चैनल पर। तो आपके घर में वैसे नजर आता है आपको जिन्नात?
शैतान। नहीं, चीजें इधर उधर की किसी ने पहले भी मौलाना बताई थी, अच्छा तो आपने वो, नहीं, किसी और ने, तो अच्छा मुझे जज हो गया था कि ये तरह तरह की जो साइन है वो जिन्नात के हैं। आपको रात में उठा देता है, सोने जाओ तो पसीना होता है। नहीं, मैं सूरते वगैरह, चार कुल वगैरह, सूरत कुरैश वगैरह सब कुछ पढ़ के अपने ऊपर दम करके सोती हूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा है। तो मैं अभी इंशाल्लाह आपको इन तीनों चीज़ों का जवाब देता हूँ, आप सुनते रहिए इंशाल्लाह, पहले ठीक पहले है। जगाता था, पहले मेरी बेड, जैसी मैं नींद में जाती थी पूरी बेड मेरी शेक करती थी। फिर मैंने अच्छा अपने सराहने के करीब जो शजरा शरीफ बताया, सूरतों कुरान पाक की आयतों वाला, वो भी रखा हुआ है। फिर दम करके सोती हूँ, फिर इतनी देर सोती भी हूँ, तहज्जुद के टाइम उठ खड़ी होती हूँ, फिर मैं स्ट्रांग बन गई हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आयतुल कुर्सी भी गले में डाली, अपनी माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज्यादा अपनी ठीक है प्रोटेक्ट कर रही हूँ, मगर बराबर है, तरह तरह की चीजें नुकसान ठीक दे है रहा है। तो सूरत इनाम भी बताई थी मौलाना साहब, वो भी मैंने अल्हम्दुलिल्लाह कोर्स पूरे किए, डिफरेंट डिफरेंट टाइम पर। जो मुझे तंग करता है वो मजालम बार से दरवाजे काटता है, गाड़ी को इसी तरह करता है, तरह तरह की तकलीफें ठीक देते हैं है। ये लोग। आपको मैं दो आयत बताऊंगा कुरान करीम की, आप इसको जी ज़रूर पढ़िए इंशाल्लाह। आप इसको पढ़ेंगे बस इसी को पकड़े रखिए, आप देखेंगे इंशाल्लाह जालिम से और जादूगरों से आपको निजात हो जाएगी इंशाल्लाह। जी तो भाई मौलाना साहब, मैंने आज सुबह फजर के टाइम ना ख्वाब में मस्जिद देखी, वो चढ़ रही है, तामीर कर रहे हैं अच्छा, न्यू, इतनी तो मैं इसकी ताबीर भी पूछना इसकी चाह रही ताबीर थी। अच्छी है माशाल्लाह। आप कोई नेक काम में सदका कीजिए, लिल्लाह कीजिए कुछ पैसे, इंशाल्लाह आपकी मुसीबतें दूर हो जाएगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह दे रही हूँ, दूंगी ठीक है, इंशाल्लाह, जरूर ज़रूर इंशाल्लाह। ज़रूर जज़ाकअल्लाह इंशाल्लाह। खैर, दुआओं में याद आप सुनते रखिएगा। रहिए इंशाल्लाह, आपकी बातों का जवाब मिल जाएगा अभी इंशाल्लाह। जी सलाम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह बरकात। एक और कॉल ले लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह बरकातु। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। शेख, आई रैंग यू टू फ्यू टाइम्स, यू राइट, गेव आई मी सम, रिमेम्बर माशाल्लाह, योर या सिस्टर यू गेव मी लिसनिंग सम माशाल्लाह। मोटिफायर शेख। इट इज नॉट, आई डोंट नो, आई एम डूइंग इट सही वे, यू नो दैट 40 डेज टू पकाने का टाइम, ओम अउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी लेकिन द मुश्किल को मुश्किल वो भी है, उधर से है। ठीक सो ठीक मेरी हस्बैंड मेरी लिए, मेरी सबको बहुत बहुत जीत करता है, बहुत गुस्सा करता है हमेशा हमेशा के लिए। अच्छा इवन ही डजन लुक एट मी व्हेन ही टॉक, ही डजन लुक एट मी व्हेन ही गिव मी एनीथिंग, ही जस्ट ड्रॉप ऑन द टेबल और समवेयर, बट आउटसाइड वेरी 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 नाइस पर्सन। सो अच्छा आई जस्ट, आई एम सो कंफ्यूज, आई एम सो, आई डोंट नो व्हाट टू डू। प्लीज सही प्लीज गिव मी सम वज़ीफ़ा, एंड स्टिल फ्रॉम 40 डेज स्टिल फ्यू डेज लेफ्ट, शैल आई फिनिश दैट वन एंड देन स्टार्ट अनदर वन? प्लीज टेल मी एंड टेल मी एनी वज़ीफ़ा स्लोली, देन आई कैन राइट इट डाउन। इंशाल्लाह, आप सुनते रहिए, मैं यस इंशाल्लाह आपको बेहतरीन वजीफा बताता हूँ, अल्लाह करे इंशाल्लाह उससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। दिल बहुत बहुत सख्त है मेरे हाँ लिए, सही बहुत है, सख्त, बहुत सख्त है बहुत इंशाल्लाह, सख्त। अल्लाह पाक उनके दिल को नरम कर देंगे इंशाल्लाह। मैं आमीन। आपको अल्लाह के नामों में से दो नाम हैं जो आज ही मैंने अपने उस्ताद की उस कापी से मैंने देखे हैं, अल्लाह ज़बरदस्त अमल अल्लाह है इंशाल्लाह, अकबर, अल्लाह ताला अल्लाह आपको बताएंगे इंशाल्लाह। अकबर, ठीक है, सलाम। आप सुनते रहिए इंशाल्लाह। एक और कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब, मुझे आपसे दो तीन सवाल भी करने थे और दो तीन मसाइल का भी पूछना था। जी जी फरमाइए। एक तो आप रसम का वसीला देकर हम दुआ मांग सकते हैं, मांग सकते हैं जी, मांग एक सकते हैं। क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि वसीला सिर्फ आपके जो अमाल नेक होते हैं उनका करके जी मांगना मांग चाहिए। सकते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है, जिंदा है, अच्छा कब्र में हयात है, सारे अंबिया अच्छा अपनी कब्र में जिंदा है। अच्छा अच्छा दूसरे तो आयत कुर्सी है ना, लिखा होता है कि मतलब फर्स्ट नमाज के बाद पढ़े, कहीं लिखा होता है कि नमाज आखिरी नमाज के बाद पढ़े, दोनों चीज़ कर तो हम सकते हैं, आम तौर पर मुकम्मल नमाज के बाद पढ़ने के बाद भूल जाता है, इसलिए सुन्नत से पहले अगर 2-4 मिनट निकल जाएं और उसमें वजीफा पढ़ लिया जाए, फिर अपनी सुन्नत आराम से पढ़ लें तो इंशाल्लाह वो भी हो सकता है, इसलिए कि अहादीस में दोनों तरह है, सलाम के बाद भी। चूंकि उस ज़माने में सहाबाए किराम अरबी समझते थे तो वो लोग सलाम से पहले ही कुछ दुआएं मांग लेते थे अरबी में, कुरान की दुआएं, मसनून दुआएं, चूंकि हम समझते नहीं हैं तो फिर सलाम फेरने के बाद अपनी जगह बैठकर जो कुछ पढ़ना है पढ़ के अल्लाह से मांग लें, फिर अपनी सुन्नत पढ़ लें, या सुन्नत से फारिग होकर सुन्नतों के बाद पढ़ लें, दोनों तरह कर सकते हैं। अच्छा,
और जो आयतल कुर्सी के बारे में कहा गया है ना कि फर्ज नमाज के बाद पढ़ें या मस्जिद नमाज पढ़ने के बाद पढ़ें, तो कब आयतल कुर्सी जो है वो पढ़ना ज्यादा मतलब वो है? हर फर्ज नमाज के मुत्तसिलन बाद, यानी सलाम फेरने के बाद, जो अल्लाहुम्मा अंतस सलाम व मिनकस सलाम के बाद, ये दुआ जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा से कहा है कि कुछ दुआएं हैं वो हर नमाज के बाद भूलना नहीं, हाँ उसके बाद, उस दुआ के बाद आप आयतुल कुर्सी औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ कर पढ़ ली जाए। अच्छा, मुझे वो खैर दुआ नहीं पता, लेकिन मैं जब फर्ज नमाज पढ़कर सलाम फेरती हूँ तब भी पढ़ लेती हूँ आयतुल कुर्सी, और ठीक है कहीं लिखा है कि नमाज खत्म करने के बाद? दोनों तरह कर सकते हैं आप, दोनों तरह कर सकते हैं, मैं तो हदीस रात दिन पढ़ाता हूँ, आप दोनों तरह कर सकते हैं। अच्छा, दोनों तरह कर सकते हैं। अच्छा, दूसरा ये कि मैं ये पूछना चाहती हूँ कि ईशा की फर्ज नमाज अगर छूट जाए, ईशा की नमाज छूट जाए, तो हम क्या फजर की नमाज से पहले पढ़ सकते हैं फजर में? असल टाइम उसका आधी रात तक है, आधी रात, और बाज़ उलमा ने कहा कि तहज्जुद के यानी जो फजर सुबह सादिक से पहले पहले तक है, लेकिन वो मकरूह हो जाता है, इससे बेहतर उससे पहले पहले पढ़ लिया जाए, 3 बजे से पहले पहले। अच्छा ठीक है। अच्छा दूसरा एक मुझे आपसे ये पूछना था कि ना हमारे घर में बहुत मुश्किलात हैं, मतलब भाइयों की शादियां नहीं हो रही हैं, और कुछ तो राजी नहीं होते हैं, कुछ ने बहुत गलत जगह शादी के लिए हाँ कर दी है, और वो काफ़ी मतलब डेंजर लोग हैं, वो हमें भी फ़ोन करके धमकियाँ देते हैं कि शादी करवाओ वरना हम ये कर देंगे वो कर देंगे, और भाई किस तरह कर दिया कि वो धमकियाँ सुन के भी हमसे 3 साल से नाराज़ है, बात नहीं कर रहा है, कहता है मैं शादी करूँगा, बहुत ख़तरनाक लोग हैं वो, लड़की भी बहुत औरत है बड़ी है, लेकिन वो घर घर में फ़ोन कर करके धमकियाँ देते हैं कि शादी करवाओ हमारी बहन से बेटी से। अच्छा अपने भाई की। अच्छा अच्छा ठीक है, मैं इंशाल्लाह आपको उस पर बहुत दुआएं पढ़ती हूँ, मगर वो असर ही नहीं रहा, भाई का दिल वहाँ से नहीं हट रहा, वो लोग हमें इतना परेशान कर रहे हैं। आप परेशान ना हो, इंशाल्लाह मैं एक बेस्ट वजीफा आपको बताऊंगा, उसकी जरा पाबंदी करें जी। हम खानदान में लोगों को पता चल गया वो अपनी लड़कियाँ देने के लिए तैयार है, बुरी सूरत हाल पर भी वो पूरे घर वालों से 3 साल से बात नहीं कर रहा है, अब उनकी कहानियां सुन रहा है, उनकी धमकियां सुन रहा है, फिर भी हमसे बात नहीं कर रहा घर वालों से, और हम तो बस्ते बड़े हैं, उसके माँ बाप नहीं है, हम उसके माँ बाप की जगह है, लेकिन इतनी अच्छी अच्छी लड़कियां दिखा रहे हैं नमाजी परहेजी, लेकिन वो उन्हीं खराब लोगों में जाने की तैयार है। और एक ये और दूसरा ये की मुझ पर बहुत कर्जा चढ़ गया है और गलत चढ़ा है, लोगों ने छूट चढ़ा दिया, वैसे भी मैंने लोगों से कर्जा लेके कारोबार करना चाहा था, जहाँ कारोबार किया था उन्होंने मुझे चीट करके ना मुझ पर लाखों का कर्जा चढ़ा दिया है, तो मुझे कर्जा डबल हो गया, एक तो चीटिंग वाला कर्जा है, और जो मैंने कर्जा कारोबार में लगाया था वो भी मुझे वापस करना है। कर्जे के लिए आपको नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक दुआ है, वो मैं आपको बताऊंगा, आप सुनते रहिए इंशाल्लाह। और कुछ कहना है? आप बस एक आखिरी, आपने मुझसे कहा था कि मतलब वीजे के लिए मैं 500 दफा जो हूँ वो पढ़ा करूँ, हस्बुल्लाह व निअमल वकील, तो मतलब उसका कोई खास टाइम है? कोई खास टाइम नहीं है, आम तौर पर कोई भी वजीफा हो उसके लिए मुसल्ले पर बैठकर किबले की तरफ चेहरा करके वो बिल्कुल तवज्जो के साथ पढ़ना है कि आपका दिल अल्लाह के सामने अल्लाह के साथ जुड़ा हुआ हो और कोई जहनी वसवसे न हो, बस इस तरह पढ़ें और सामने नियत भी हो, इंशाअल्लाह काम हो जाता है, ये तजुर्बा है। 500 के अलावा हम खुल्ला भी पढ़ सकते हैं? आप जितना पढ़ सकते हैं जी। अच्छा तो बस ये 111 है, 313 है, 500 मरतबा, आमतौर पर हमारे अकाबरीन ने औलिया किराम ने किताबें लिखी है, 500 और उससे ज्यादा भी पढ़ना चाहे तो पढ़ सकते हैं, कोई हर्ज नहीं। जैसे लेट्स सपोज किसी दिन टाइम नहीं मिल रहा, टाइम खत्म हो रहा है, तो हम तो उसका एक विर्द कर ले, 111 बार कर ले या 313 बार कर ले, 111 बार या काफी का नंबर है, 313 बार बद्री साहबा का नंबर है, या 500 बार पढ़ ले इंशाल्लाह। अच्छा तो मतलब हम 500 पढ़ते रहे, अगर किसी दिन टाइम ना हो, मेहमान आ गए, कोई हर्ज नहीं, तो हम उस दिन 111 दफा पढ़ें, 111 दफा पढ़ सकते हैं। अच्छा, और बाकी मेरे दो भाई जिनकी शादी नहीं हो रही है, वो राजी भी नहीं हो रहे, शादी भी नहीं हो रही, लड़की वाले हाँ नहीं करते, उनका ये अलग मसला है, और जो जहाँ जो भाई राजी हो गया है, जो जिनके लोग धमकियाँ देते हैं हमें, उसका भी दोनों का हल बता दें प्लीज मुझे। ठीक है इंशाल्लाह, आप सुनते रहिए, मैं आपको बताता हूँ दोनों, वो जो धमकी जी। एक और कॉल ले लेते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम मौलाना साहब, कैसे हो? जी जी ठीक हो, आप खैरियत से हो? हाँ बस मौलाना साहब दुआ करना। माशाल्लाह, मैं इसलिए फोन किया आपको, मुझे मैंने मैसेज भी किया आपको, देखा होगा व्हाट्सएप। हाँ जी जी सही, माशाल्लाह आप सुन रहे हैं, माशाल्लाह ताला कबूल फरमाए। माशाल्लाह, बस दुआ करना। ठीक, जज़ाकअल्लाह। मैंने सुनते हैं, अपने उस्ताद को याद कर, अपने दोस्तों को भी बताओ, सुनते रहे इंशाल्लाह, बहुत फायदा होगा इंशाल्लाह। जज़ाकअल्लाह खैर, अहसन अल-जज़ा। ठीक, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक और कॉल ले लेती है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातहू। जी कॉल ड्रॉप हुआ। हेलो
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام مولانا صاحب, کیسے آپ؟ ٹھیک ہیں؟ الحمدللہ, اللہ کا شکر, احسان ہے, آپ کی دعائیں ہیں. بس ایک دو بات کرنی ہے مولانا صاحب. فرمائیے جی. سوری, پریشانی ہے بچوں کی, آپس میں لڑائی جھگڑا ہو گیا ہے تو بات چیت نہیں کرتے. دعا خیر کرنا میرے بچوں میں پیار محبت ہو جائے. ایک دوسرا بھی ہے, بات نہیں کر سکتی, جو آپ کا نمبر ہو تو میں انشاءاللہ میں آپ کو ایک بیسٹ وظیفہ بھی بتا دیتا ہوں, آپ سنتے رہیے. آپ خود اس کو کریں گے تو انشاءاللہ وہ آپس میں بولنے والے ہو جائیں گے انشاءاللہ. ہاں بس ایک میری بیٹی کے لیے بھی دعا خیر کرنا, تھوڑی دور ہو گئی ہے, اس کا نام اس کے لیے بھی نام نہیں بتاتی. جی جی جی, آپ بے فکر رہے, آپ صرف سنتے رہے انشاءاللہ واپس آ جائے. ہاں انشاءاللہ بچوں کے لیے, میرے گھر میں, میں آپ کا پروگرام ہر منڈے کو میں دیکھتی ہوں, بہت اچھا ہے, آپ کا ہم کو بہت سیکھنے کا بھی ملتا ہے. جزاک اللہ آپ سنتے ہیں, دعا بھی کرنا میرے لیے انشاءاللہ. بس ہم بھی دعا میں بہت یاد کرتے ہیں, آپ بھی, آپ کی دعا چاہیے بس میرے گھر میں, میرے بچوں میں پیار محبت ہو جائے. آمین آمین انشاءاللہ. ٹھیک ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ سنتے رہیں. میرے بچے کا رشتے کے لیے دعا کوئی بولنا انشاءاللہ, میں بتاتا ہوں, نماز ہی بن جائے بس. ٹھیک ہے انشاءاللہ, میں بتاتا ہوں. جزاک اللہ خیر. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ, اللہ حافظ. جزاک اللہ. ایک اور کال ہے جی. السلام علیکم ورحمۃ, السلام علیکم ورحمۃ. اچھا جی, میں بتا رہا تھا کہ اس لڑکی کے بارے میں کہ اس نے, مختصر بتا رہا ہوں, بہت لمبی اس کی سٹوری ہے. اس نے مجھے بتایا کہ میں بھائی اور بھابھی کے گھر رہتی تھی, بڑی ہو گئی, یہاں تک کہ میری عمر 27 ایئرس کی ہو گئی. میرے والدین کا انتقال ہوا جس وقت میں 17 یا 18 سال کی تھی. بڑی پریشان رہی 10 سال تک, اور میرے لیے جتنے بھی پرپوز آتے تھے بس وہ ویسے ہی تھے کہ, اور مجھے تانا دیتے تھے کہ تیرے لیے تو یہ صحیح لڑکی آئیں گے, کوئی پاگل ہوگا, کوئی کیا ہوگا, کوئی کیا ہوگا, کوئی شرابی ہوگا, کوئی ڈرگی ہوگا. میں بڑی پریشان تھی. قرآن کریم کے دو لفظ بتائے گئے اس کو, ماشاءاللہ اس نے پڑھیں, ہر نماز کے بعد 300 بار پڑھیں. یہ ہر پریشانی کے لیے ہیں. ہمارے یہاں ساؤتھ افریقہ میں ایک مرتبہ ایک کالا آدمی بندوق لے کر مارنے کے لیے آیا ایک مسلمان کو, تو اس نے اپنی زبان پر یہ پڑھا, یہ لفظ پڑھا, تو اس نے پوچھا کیا پڑھتا ہے؟ کہا میں یہ لفظ پڑھتا ہوں قرآن کا, میں کچھ نہیں کہنا چاہتا ہوں, بس یہ پڑھتا ہوں. کہا منہ بند کر, لیکن وہ دل دل میں پڑھتا رہا تو اس کی جان کی بھی حفاظت ہو گئی. اتنا زبردست یہ نام ہے, یہ نام ہے حامیم لا ينصرون. قرآن کے دو لفظ, ایک حامین ہے, حامیم ہا میم, یہ حروف مقطعات میں سے ہیں. لا ينصرون حامیم, لا ينصرون حامیم, لا ينصرون. دشمن کی مدد نہیں کی جائے گی, ظالم کافر جو بھی پریشان کرنے والے, اور اللہ کا نام اس کا حامیم, اس کا سیکرٹ تو کوئی نہیں جانتا, اللہ ہی جانتا ہے. تو یہ دو لفظ ہے حامیم لا ينصرون, وہ پڑھتی رہی پڑھتی رہی, 300 بار روزانہ پڑھتی رہی, اور ان کے دل میں بیٹھ گیا کہ اللہ پاک نے اس کے روزی کے دروازے بھی کھول دیے. وہ پڑھانا شروع کر دیا اس نے قرآن وغیرہ, کافی پیسے آنے شروع ہو گئے. ایک وقت وہ آیا کہ وہ بھائی بھابھی اس سے پیسے مانگنے لگی کہ ہمیں کچھ مدد کر دو, وہ خالہ وغیرہ اور اس کی بہن وغیرہ سب اس سے مانگنے لگے, یہاں تک کہ بہترین پروپوزل بھی آ گیا 32 سال کی عمر کا, اور اس کی عمر 28 سال کی تھی, اور وہ بھی نوجوان کنواڑا لڑکا تھا, اور وہ بھی عجیب. انشاءاللہ میں آپ کو اس کی تفسیر بتاتا ہوں, آپ سنتے رہیے بریک کے بعد. انشاءاللہ یہ سارے جتنے بھی کال ہے اس کا جواب بھی دیا جائے گا. ماشاءاللہ آپ سن رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. میں تھوڑا بریک لیتا ہوں, انشاءاللہ آپ باقی سنتے رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.